गाइस अभी आप लोग देख सकते हैं ये मैंने HP पवेलियन 360 X360 को मैंने ओपन कर दिया और मैंने एक एक्स्ट्रा यहाँ पर एक DDR4 रैम लाया हूँ। तो मैं इसको अभी इसमें इंस्टॉल करूँगा और ऑलरेडी देखो एक 4 GB का रैम लगा हुआ था। तो इसको ओपन करने के लिए आप लोगों के पास एक छोटा छोटा यहाँ पर लॉक दिखेगा, इसको आप ओपन कर लेना है। उसके बाद सिंपली आप इस कैप को ऊपर से निकाल पाइएगा। इस तरह का कैप रहता है, देखिए बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। आराम से सारा कुछ कीजिएगा, ज़्यादा जल्दी में नहीं रहना। ये फ़ैन था, मैंने फ़ैन को क्लीन कर दिया इस टूथब्रश से और मैं इसको अभी इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। काफ़ी इजी है, ज़्यादा हार्ड नहीं है प्रोसेस इंस्टॉल करना इसको। और ये है बैटरी दिया जाता है इसमें, कितना mAh का है यार, इसमें 3470 mAh का बैटरी दिया जाता है। देखो आप लोग, काफ़ी अच्छा सा दिख रहा है मेरे को। यहाँ पर देखो इतना छोटा छोटा सा केबल है। देखो आप लोग को यकीन नहीं है तो आप लोग देखो, ये HP पवेलियन ही है। ये टच वाला है। अभी चलो मैं इंस्टॉल करके दिखाता हूँ आप लोगों को। चलो इसको ट्राइपॉड पे डालता हूँ, उसको इंस्टॉल करता हूँ। तो इसमें ये सैमसंग का इसमें से निकला जो था, और ये मैंने जो आज परचेज़ करके लाया हूँ ये इन काफ़ी डिफरेंस है यार। ये सच में ओरिजिनल प्रोडक्ट है, पर कोई नहीं, अब जो मिला वही इंस्टॉल करके देखता हूँ। मैं इसको यहाँ पर इंस्टॉल कर दूँगा दोनों को, और चलो अब इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। देखो आप लोग मैं कैसे इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ, बड़ी सिंपल सा प्रोसेस है। यहाँ इसको इसमें डाल देना है। अरे इसको देखता हूँ मैं पहले इंस्टॉल करके, ये क्यों नहीं जा रहा है। ये तो आराम से चला गया पूरा। चलो ये इंस्टॉल हो गया भाई फाइनली। और यहाँ देखो डेट भी डाला हुआ है आज का। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से, ये देखो डेट भी है डाला हुआ। अभी चलो मैं इसको पैक कर देता हूँ। इसको पैक करना भी वैसे सिंपल सा प्रोसेस है, ज़्यादा हार्ड नहीं। यहाँ से इसको ऐसे रखना है, चलो अब इसको ऑन करके देखते हैं। करते हैं, ऑन तो हो गया फाइनली। देखते हैं, ये बूट हो रहा है, बूट होने देते हैं। फैन यहाँ चल गया है, देखो फैन चल गया है स्पीड में। तो चलो ओपन होने देते हैं, उसके बाद देखते हैं। पिन बता देते हैं आपको, क्या ही पता चलेगा। पिन विन जानकर आप का ही कर लोगे। देखो अभी दिखाता हूँ मैं 4 से 8 GB रैम हुआ है कि नहीं।
मैं दिखाता हूँ आप लोगों को सिस्टम में। नहीं, कैसे दिखाता है भाई, मेरे को ये भी नहीं याद है कैसे दिखता है। तो गाइस देखो, अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, शायद यहाँ तो मेरे को नहीं याद है, पर मैं आप लोगों को